कहीं बाढ़ तो कहीं सूखा। बारिश अगर ज़्यादा हो तो आपदा बन जाती है और अगर ना हो तो सज़ा बन जाती है। ऐसा कुछ हाल मध्य प्रदेश के ओमकारेश्वर में देखने को मिला, जहां लोगों को सूखे का डर सता रहा है और साथ ही गर्मी की वजह से खेत खलिहान सब सूखे पड़े हैं। बेचारे किसान अपनी फसल को लेकर चिंतित हैं। तीर्थ नगरी ओमकारेश्वर में मानसून सीजन में लंबे समय से बारिश नहीं होने से किसानों को फसलें बर्बाद होने की चिंता सता रही है, तो वहीं उमस और गर्मी से लोग परेशान हैं। ऐसे में अब बारिश के लिए लोगों ने टोटकों का दौर शुरू कर दिया है। ऐसे ही एक टोटका सामने आया। ओमकारेश्वर में इंद्रदेव से अच्छी बारिश के लिए गुहार लगाती भजन मंडली की महिलाओं ने जिंदा आदमी की अर्थी निकालकर अजीबोगरीब टोटका किया। लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए देखें हमारा यूट्यूब चैनल, करें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।